بسم الله الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته وفتح الأرض بمشيئته واستوى على العرش بقوته ليس له بديل ولا عديل ولا شارب ولا مشارب ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة وتركتكم على محجة بينها ليلها كنهارها أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو جو پیدا کیا ہے اس کے پیدا ہونے کا بہت بڑا عظیم مقصد ہے دنیا میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اور انسان جو بھی کام کرتا ہے اس کام کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے اتنے بڑا خدا کا گھر بنایا کہ خدا کے گھر کے بنانے کے پیچھے مقصد کیا ہے تاکہ اللہ کے بندے خدا کے گھر میں آ کر اللہ کی بندگی کرے نماز پڑھے اعتکاف کرے ذکروں عبادت کرے قرآن کی تلاوت کرے یہ ہے مسجد کے بنانے کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں جو انسان کو پیدا کیا ہے تو پیدا ہونے کے دو مقاصد ہیں پیدا ہونے کا سب سے پہلا مقصد یہ ہے کہ انسان اپنے اعتبار سے دنیا میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کے ساتھ اللہ کا بندہ بن کے زندگی گزارے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون دنیا میں جتنی بھی انسانیت ہے دنیا میں جتنے بھی جنات ہیں ان تمام کے پیدا ہونے کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی مان کر زندگی گزارے وہ اللہ جو ہمارا پروردگار ہے ہمارا خالق ہے ہمارا مالک ہے ہمارا معبود ہے اور ہم نماز میں ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے ہیں الحمدللہ رب العالمین تمام کی تعریف تمام کی تمام تعریف اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا پروردگار ہے رب بولتے ہیں پرورش کرنے والا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری تربیت کرتا ہے ہماری پرورش کرتا ہے ہمیں روزی دیتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین پر دعا کو نماز میں ہر رکعت میں اللہ تعالیٰ کے سامنے کہتے ہیں اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور مدد تو ہی سے طلب کرتے ہیں مدد اللہ تبارک و تعالیٰ کرتا ہے دنیا کی کوئی حکومت دنیا کی کوئی طاقت کسی کی مدد نہیں کر سکتی بہت سارے جب ووٹنگ کا مسئلہ ہوتا ہے بہت سارے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں ہمیں ووٹ دینا ہم تمہارا یہ کام کریں گے یہ کام کریں گے یہ کام کریں گے تو دینے والے بھی اس دھوکے میں ہوتے ہیں اور کہنے والے بھی دھوکے میں ہوتے ہیں کام کرنے والا تو اللہ ہے یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق کہ لوگوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ حق ہے اللہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے ہم جو چاہتے وہ نہیں ہوتا بندہ جو بھی کرے گا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے کرے گا دنیا میں آنے کا جو ہمارا بنیادی مقصد ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے کہ ہم دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی منشے کے مطابق زندگی گزارے رب ہماری زندگی گزارے منمانی زندگیوں سے نکل کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے اللہ کی اطاعت کرے اچھے اخلاق پیدا کرے یہ دنیا میں آنے کا مقصد ہے ہماری زندگی ایمان والی ہو اور مومن بندہ جو ہوتا ہے اس کی سب سے پہلی بنیادی بات یہ ہوتی ہے کہ اس کے دل میں ہمیشہ اللہ کا یقین ہوتا ہے ہم نے جو کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کلمہ ہماری زبان پر نہ ہو مگر ایمان والے کا کلمہ زبان سے نکل کر جب دل کی گہرائیوں کے اندر آ جاتا ہے تو انسان قادر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں زمین و آسمان سے بھی زیادہ قیمتی بن جاتا ہے ہمارے دل میں ایک بات پیدا ہو جائے سب کچھ کرنے والا اللہ ہے اللہ کرے
मुफस्सिर कुरान मेरे हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास उठनी पर है बहु रदीफ हो और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम बचपन से ही अपने कजिन थे उनके चचा के बेटे को छोटे से थे उनको अल्लाह से लेने का तरीका सिखाया और इब्न अब्बास में तो चंद कलिमा सिखाता हूँ वअल्लिमुक बिकलिमात मैं तुझे चंद कलिमा सिखाता हूँ अगर तू इस कलीमे पर अमल कर ले तो अल्लाह तेरी दुनिया और तेरी आखिरत को बना देगा मेरी बात फरमान फरमाई कि हफ़्ज़िल्लाह यहफ़्ज़ुका तो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करके अल्लाह के दिन की हिफाजत कर अल्लाह तआला तेरी हिफाजत करेगा। दुनिया की हुकूमत हमारी हिफाजत नहीं कर सकती अगर हम अल्लाह के दिन की हिफाजत करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हमारी हिफाजत करेगा और अल्लाह ने कुरान करीम में साफ तौर पर लिख दिया है कि अल्लाह ने ज़मीन पर खिलाफत का वादा अल्लाह ने गैरों का नहीं कहा अल्लाह ने ईमान वालों से वादा किया है अल्लाह अपने वादे में सच्चा है वमन अस्तक मिन अल्लाह कीला क्या अल्लाह से कोई दुनिया में सच्चा हो सकता है अल्लाह ताला का वादा बिल्कुल सच्चा है बशर्ते कि अल्लाह तबारक व तआला के बंदे जिंदगी में मेहनत करके दो बातें पैदा कर ले अपने ईमान को मजबूत कर ले और अपनी जिंदगी का रुख अल्लाह की तरफ कर दे और अपने अमलों को ठीक कर ले अल्लाह की नाफरमानी से बचे तो अल्लाह ताला का वादा है हम तुम्हें दुनिया में जमीन में बादशाह बनाएंगे। وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم اللہ نے دنیا کے تمام مومنین سے وعدہ کیا ہے کہ زمین پر جو حکومت بنے گی وہ ایمان والوں کی بنے گی بجائے دنیا کے انسانوں کے سامنے للچاتے ہوئے اور ان پر جب وہ ہارتے ہیں تو ہمیں غم ہوتا ہے وہ جیتتے ہیں تو ہمیں خوشی ہوتی ہے ये सारी की सारी दुनिया मखलूक है मखलूक से कुछ नहीं होता कामों को बनाने वाला खालिक है कामों को बनाने वाला खालिक है हमारे दिल का रुख अल्लाह की तरफ हो जाए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम के दिलों पर मेहनत फरमा कर सहाबा के दिलों से गैरों के यकीन को निकाल कर और दुनिया के बादशाहों के यकीन को निकाल कर एक अल्लाह के यकीन को इतना भरा कि पूरा सहाबा का मजमा सिर्फ अल्लाह ही से डरता था और बड़े बड़े बादशाहों के पास सहाबा किराम दावत के खत को लेकर जाते थे और बेमान दावत में थे सहाबा घबराते नहीं थे क्योंकि उनका यकीन अल्लाह की जात पर था अल्लाह बहुत बड़े हैं। अबू हुरैरा अल्लाह तआला बड़े सहाबी अबू हुरैरा गज़वे मुताल में पहली मरतबा अल्लाह के रास्ते में जंग में निकले गज़वे मुताल में अब गज़वे मुताल में 303,000 मुसलमान हैं रोम में और 1,00,000 ईसाई 1,00,000 अल्लाह के नाफरमान हैं मुशरिक ईसाई हैं और 3,000 सहाबा अबू हुरैरा ने देखा तो घबरा गए। एक साहब साबित इब्ने अकरम अंसारी ने कहा या अबू हुरैरा तरा जुमअन कसीरन अबू हुरैरा लगता है कि तुम्हें बहुत बड़ी जमात को देखकर तुम्हें घबराहट लग रही है कि नाम लम तशहद बदर आप बदर में नहीं थे आप बदर में नहीं थे अल्लाह तबारक व तआला की मदद कसरत पर नहीं आती अल्लाह तबारक व तआला की मदद तो ईमान और अमल की बुनियाद पर आती है ईमान और अमल पक्के कर लो जमीन में हुकूमत हमारी होगी वलकद कतबना फी ज़बूर मिन बाद ज़िक्र अन अल-अर्ض यरिथुहा इबादिस सालिहून अल्लाह ने ज़बूर में इस बात को लिख दिया है इस जमीन के वारिस मेरे गुनहगार बंदे नहीं बनेंगे इस जमीन के वारिस मेरे नेक बंदे बनेंगे इमाम मेहदी खलीफा बनेंगे अगर करीब इंतजार करो पूरी दुनिया के खलीफा इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम बनेंगे ज़्यादा लंबा वक्त नहीं है कुछ ही वक्त है जितना मुसलमानों पर जितने हालात ज़्यादा आवेंगे इतना इस्लाम दुनिया में चमकता शुरू हो जाएगा। बस अपने दिल का रुख अल्लाह की तरफ कर ले कि सब कुछ बनाने वाला अल्लाह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुंच चुके तो मदीना में एक रियासत कायम हो चुकी अच्छी रियासत हुकूमत तो मुशरिकीन मक्का और अरब के सरदारों ने सोचा ये मुसलमान सारे के सारे मदीना मुनव्वरा में जमा हो रहे हैं और मदीना एक कैपिटल की शक्ल इख्तियार कर रहा है कहीं मदीना वाले सब मिलकर हम पर हमला करने न कर दे तो सारे के सारे मुशरिकीन सरदार की मीटिंग हुई दारुल नदवा में दारुल नदवा उनकी मीटिंग की जगह थी और बड़े बड़े अरब सरदारान जमा हुए और कहा कि ऐलान करो मक्का में और हम हथियार को जमा करें और सारी अरब खवातीन जितनी मुशरिका ने मक्का की जितनी औरतें थी
सबने अपने सोना व चांदी के जेवरात को दे दिए और अब सुफियान और उसके साथ 40 का काफिला मुल्क के शाम पहुंचा कि इन जेवरात को बेचकर हथियार खरीदेंगे। ये तो पहले से है, बातिल पहले से है, लेकिन हमेशा हक का गलबा हुआ है। बबुल जा अल हक व ज़हब अल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका। हक हमेशा बुलंद होगा, बातिल हमेशा मग़लूब होगा। हक बुलंद होने आता है, बातिल हमेशा मिटने आता है। बल नक़्ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अला अल बातिल फ़यदमुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ व लकुम अल बैनु मिम्मा तसिफ़ून। हम हक को बातिल पर मारते हैं जो बातिल के बीजे को निकाल देता है, यहाँ तक कि बातिल का नामो निशान तक दुनिया से मिट जाता है। ये जब हक वाले हक की मेहनत पर आते हैं, हक वाले हक की मेहनत पर आते हैं, नमाजों को छोड़कर भी कभी हुकूमत बनेगी, झूठ बोलकर भी कभी हुकूमत बनेगी, अल्लाह के बागी बनकर कभी चैन से जिंदगी हमारी गुजरेगी। पहले अल्लाह के तो बनो, अल्लाह के तो बनो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला मदीना मुनव्वरा में थे और आपको पता चला पहले लोग मुल्क के शाम में बड़ी मंडियां थी, मक्का से मदीना जाते थे, मदीना से मुल्क के शाम जाते थे। जब अबू सुफियान वहां से मुल्क के शाम से रवाना हुआ हथियारों को लेकर, तो इस वक्त अल्लाह के नबी को पता चला, आपको पता चला कि अबू सुफियान बहुत से हथियारों को लेकर मक्का आ रहा है और ये हथियार हमारे खिलाफ इस्तेमाल होंगे। तो सहाबा को आपने जमा फरमाया, अल्लाह के नबी ने दुनिया को असबाब के साथ चलाई है। अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत है कि अल्लाह तआला अपनी कुदरत को जाहिर करेगा लेकिन असबाब के दायरे में करेगा। आपने सहाबा को जमा फरमाया क्या करें, आपने फरमाया अभी अबू सुफियान के लश्कर को रोकना होगा, 40 का काफिला है। तो आपने फरमाया ये मदीना से 2 या 3 मील तक जिन जिन के पास सवारियां हो वो लोग साथ में मेरे साथ चले, तो 313 जमा हो गए, 313 या 315 जमा हो गए और अल्लाह के नबी के साथ चले। सिर्फ 2 घुड़ सवार थे, घोड़ा सवारी 2 सिर्फ, 60 ऊंट थे, बाकी सारे के सारे पैदल थे। बारी बारी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला की ऊंटनी पर आप कभी सवार होते, हज़रत अली सवार होते और अबुल मुर्तद अल ग़नमी सवार होते। बारी बारी आप सफर करते करते ताकि अबू सुफियान के काफिले को रोक ले। कोई जंग करना तो मकसूद नहीं था, लड़ना तो खाली काफिले को रोकना था। अबू सुफियान बड़ा होशियार था। अबू सुफियान के बारे में किताबों में लिखकर बाद में बड़े सहाबी बने हैं। अबू सुफियान दाहियतुल अरब था, अरब की मिट्टी को सुनता था, अरब की मिट्टी को। उसने उसको पता चल गया कि हो सकता है मदीना वाले मेरे खिलाफ कोई स्कीम बचा दे, तो उसने फौरन अपने काफिले को यूं कहा, तुम ठहरो, मैं भी चक्कर लगा कर आता हूँ, और अपने घोड़े को तेज दौड़ाकर एक कुएं पर पहुंचा। वहां जाकर देखा तो मैंगनियां पड़ी हुई थी, मैंगनी उठके आती है मुटकी, उसने यूं करके मैंगनी को तोड़ा, उसमें खजूर की गुटकी निकली। उसने कहा वल्लाहि इन्नहा मिन यसरिब, अल्लाह की कसम तो मदीने के ऊन की मैंगनी है, मदीने वाले यहाँ आ चुके हैं। इसी वक्त वो चालाक होकर अपने पूरे काफिले को यम्बुअ, जो लोग सऊदी पहुंचे उनको पता होगा मक्का से लेफ्ट साइड में यम्बुअ पड़ता है, उसे पूरा लंबा रास्ता चक्कर काट के यम्बुअ के रास्ते से उसने रास्ता पकड़ा, बहुत लंबा चक्कर उसको काटना पड़ा। और उसने अपने एक तेज रफ्तार सवारी को भेजा कि मक्का में जाके ऐलान करो कि हम पर खतरा है, मदद भेजो। वह अबू जहल ने शोर मचा दिया मक्का के मुकर्रमा में और 1000 का लश्कर जमा किया, 1000 का लश्कर बिल्कुल और हथियारों के साथ मुलैस, बड़े बड़े अबुल मुख्तरी, उतबा, शैबा, उतबा बिन रबीआ, वलीद बिन मुग़ीरा, अबुल मुख्तरी, ये सारे के सारे मक्का के डॉन थे, मक्का के मुशरिकीन, मक्का के सरदार थे, पूरी दुनिया उनसे डरती इस वक्त उस जमाने में। वहां से चले वो और अबू सुफियान वहां से निकल के आगे पहुंच गया। फिर अबू सुफियान ने खबर भिजवाई, हम मदीना वालों के खतरे से बच चुके हैं, तुम वापस चलो। अबू जहल ने कहा नहीं नहीं, अब वापस नहीं जा सकते, अब तो हम तो वहां जाएंगे, वहां जाकर ऊंटों को जबह करेंगे, वहां खाना खाएंगे, बांतियों को नचाएंगे, तमाशा करके वापस आएंगे। अल्लाह के नबी के खानदान के कुछ लोग भी साथ में हो गए जो इस्लाम में दाखिल हुए थे, और अब्बास अल्लाह के नबी के चचा थे, इस्लाम में दाखिल हुए थे, अंदर से ज़ाहिर में वो भी साथ में उनको आना पड़ा। हकीम बिन हिजाम ने कहा, जो बाद में सहाबी रसूल बने, अबू जहल वापस चलते हैं, वापस चलते हैं, लड़ाई करना कोई मकसद हमारा नहीं होता, हमारा काफिला हिफाजत के साथ मदीने से आ चुका है। अबू जहल ने कहा नहीं, हमको वहां जाना है। 1000 का लश्कर बदर के कुएं पर आ चुका, अब सहाबा ने देखा तो अबू सुफियान है तो अबू जहल है, सहाबा किराए पर 2 घुड़ सवार है,
वो 700 घुड़सवार है या सिर्फ 8 तलवारें हैं व 300 तलवारें हैं, वो हथियारों से बिल्कुल लैस है। सहाबा किराम तो बेसरो सामानी के आलम में आए थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम इस वक्त पूछा सहाबा से क्या करें, क्या करेंगे? तो यकदा के अस्वत खड़े हो चुके सहाबा घबरा रहे थे। कुरान करीम में अल्लाह ताला इस मंजर को खींचा है, वइन्न फरीकम मिनल मुमिनीन लकारिहून يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون الى الموت وهم ينظرون। उनको सामने मौत दिख रही थी क्योंकि तैयारी के बगैर आए थे। आपने पूछा क्या करेंगे, क्योंकि मदीना वालों ने कहा था या रसूल अल्लाह हम आपकी हिफाजत मदीने में रहकर करेंगे, मदीने के बाहर नहीं। तो आपने मशवरा किया, तो यकदा बिन अस्वद खड़े हो या रसूल अल्लाह हम वो नहीं जो बनी इसराइल ने कहा था हजरत मूसा अलैहि सलाम से, اذهب انت وربك فقاتلا اننا هنا قاعدون, तो लड़ तेरा रब लड़, हम तो यहां बैठे हैं। हम वो नहीं है बल्कि हम तो वो कहेंगे, اذهب انت وربك اننا معكم مقاتلون, अल्लाह के नबी आप भी लड़े, आपका रब भी लड़े और आपके साथ हैं। आप जहां तलवार उठाएंगे हम भी उठाएंगे। आप कहेंगे आगे लड़ो तो हम आगे लड़ेंगे, आप कहेंगे पीछे लड़ो तो हम पीछे लड़ेंगे, आपके दाहिनी तरफ आ जाओ तो हम दाहिनी तरफ आ जाएंगे। या रसूल अल्लाह लड़ते लड़ते हमारी लाशें जमीनों पर पड़ेगी, कोई इंसान अल्लाह का दुश्मन हमारी लाशों पर से गुजर कर तो आप तक पहुंच सकता है वरना नहीं पहुंच सकता। बड़ी हिम्मत दिलाई अल्लाह के नबी के सामने। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने यकदा बिन अस्वद के कत्ल को सुना तो अल्लाह के नबी का चेहरा खिल गया। फिर आपने पूछा बोलो क्या करेंगे, क्योंकि कहने वाले सहाबी मुहाजिरी थे, मक्के के थे यकदा बिन अस्वद। अब मदीना वालों की क्या राय है, क्योंकि मदीने वाले ज्यादा थे, मुहाजिरीन सिर्फ 86 थे, 64 कबीले औस के थे, बाकी सारे के सारे खजरजी थे, 86 के अलावा सारे मदीने के लोग थे। तो आपने मदीना वालों को बोलो तुम क्या कहना चाहते हो, तो सात दिन मास खड़े हुए या रसूल अल्लाह हम तो ये समझ रहे थे कि मकदा के अस्पल हमारे बारे में तर्जमानी कर रहे, लेकिन आपका मनशा है कि मदीना वालों की क्या राय है। तो सुनो या रसूल अल्लाह हम आप पर ईमान लाए, हमने हमारे हाथों को आपके हाथ में दिया, हमने आपके हाथों पर बैत की, हमने जन्नत की खबरों को भी सच माना, हमने जहन्नम की खबरों को सच माना। या रसूल अल्लाह हम आपको अल्लाह का नबी मानते हैं, आपकी बातें बिल्कुल सच्ची हैं। सालिम मनशीत हारी मनशीत वक्त हिबार मनशीत, मेरे नबी आप कहेंगे इससे सुलह करनी है हम इससे सुलह करेंगे, इससे लड़ना है हम इससे लड़ेंगे, इससे जुड़ना है हम इससे जुड़ेंगे, आप हमारे मालिक से जितना चाहे माल ले लें हम खुश होंगे। या रसूल अल्लाह अगर आप यूं फरमाएंगे समंदर में गोता लगाना है तो मदीना का बच्चा बच्चा समंदर में गोता लगा देगा, आप यूं कहेंगे कि जंगलों में निकलना है तो मदीना का बच्चा बच्चा जंगलों में निकल जाएगा, आप यूं कहेंगे आग में कूद जाना है तो हम जल के राख हो जाएंगे। या रसूल आप यूं कहेंगे यमन तक बर के किमा तक घोड़े दौड़ा रहे हैं तो हम बर के किमा तक घोड़े दौड़ने तैयार हैं। हम वो नहीं है, ये अल्लाह का हम वो नहीं है, हम हमेशा हमेशा हम जंगों में ताकतवर रहे हैं, दुश्मनों पर हमारी फौकियत रही है। या रसूल अल्लाह हम कभी पीठ पर जख्म कभी नहीं खाते, कभी हमारी एड़ियां रंगीन नहीं होती दुश्मन के तीरों से, हमारे पंजे रंगीन होते हैं। ये अल्लाह करें हम आपके साथ हर मुकाबले में तैयार है। जब इतनी बड़ी बात फरमाई तो अल्लाह के नबी का चेहरा चौधरी के चांद की तरह चमकने लगा। फिर आपने कहा अच्छा तुम तैयार हो, फिर आपने कहा खुश हो जाओ, या अबू जहल कल मरेगा, या मुतवा मरेगा, या शैबा मरेगा, अबुल मख्तरी मरेगा, या वलीद मरेगा, या मुगीरा मरेगा। आपने सब जगह निशानात लगाए। सहाबा किराम फरमाते हैं कि मेरे नबी ने जहां तीर के निशानात लगाए कल बदर के दिन उन तमाम की लाशें वहीं पड़ी थी। मदद तो अल्लाह तबारक व तआला करता है, ईमान और अमल के रास्ते से मदद आती है, मदद करने वाला अल्लाह है। वमन नसरु इल्ला मिन इंदिल्लाह, मदद तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला सफे बना रहे थे, अबू जहल 1000 का मजमा या 313 का मजमा, वो हथियारों से लैस है। सहाबा किराम के पास सिर्फ 8 तलवारें हैं, बाकी कुछ नहीं है, 313 सहाबा है। तो अबू जहल ने कहा मोहम्मद भेजो तुम्हारे 3 इंसान को मुकाबले के लिए। तो आपने अंसार के छोटे छोटे सहाबा को किया, मुअव्वज तुम जाओ, मुअव्वज बिन अफरा औफ तुम जाओ, और अब्दुल्लाह बिन रवाहा को फरमाया, वहां से निकला उतबा
शैबा बड़ी बिन मुगैरा ये तीन निकले। पूछा मनन तुम कौन हो? ये नहनु मिनल अंसार, हम अंसार है। ये तुम चले जाओ, हम खेती बाड़ों वालों से लड़ना नहीं जानते। हमारे मुकाबिल के लोग भेजो कि या मोहम्मद अखरिज मिन अकफारिना। अबू जहल ने यूं कहा, हमारे जैसे ताकतवर लोग तुम्हारे अंदर से निकालो। तो सबसे पहले मेरे नबी ने अहले बैत को खड़ा किया, अली तुम खड़े हो जाओ, अमीर हमजा तुम खड़े हो जाओ, उबैद बिन हारिस तुम खड़े हो जाओ। तीनों को आपने भेजा, अली के सामने उतबा, अली के सामने वली, अमीर हमजा के सामने उतबा और शैबा के सामने उबैद बिन हारिस। जब जंग शुरू हुई, एक ही झटके में अली ने वली को खत्म कर दिया, एक ही झटके में अमीर हमजा ने अगर उबैद बिन वली को और उतबा को खत्म कर दिया। लेकिन जब उबैद बिन हारिस और शैबा का मुकाबला हुआ, तो शैबा ने उबैद बिन हारिस के पैरों पर तलवार मारी, उनका पैर कटा, वो जख्मी होकर गिर पड़े, बूढ़े बड़ी उम्र के भी थे। फिर हजरत अली और हजरत अमीर हमजा ने आकर शैबा को भी खत्म कर दिया और उनको लेकर हुजूर की खिदमत में आए। उनके आगे खुली थी, या रसूल अल्लाह मैं शहीद हूँ। आपने कहा मैं गवाही देता हूँ कि तुम शहीद हो। फिर उनका इंतकाल हो चुका। अबू जहल ने कहा, ये मोहम्मद हमारे लोगों ने जल्लेबाजी कर ली, अब मुकाबला करते हैं। 313 है, लेकिन यकीन अल्लाह तबारक व तआला की जात पर है। सिर्फ सहाबा ने अल्लाह को यूं कहा, अल्लाह तेरी मदद की जरूरत है। इस्तस्तगीसून रब्बकुम, सहाबा की नजर अल्लाह पर थी, अल्लाह तू हमें बचा ले, अल्लाह तू हमारी मदद फरमा ले। हथियारों से मदद नहीं होती, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और मदद तुझी से तलब करते हैं। अभी सहाबा के हाथ नहीं उठे, उनसे सिर्फ दिल में बात पैदा हुई, इस्तस्तगीसून रब्बकुम फस्तजाब लकुम, अल्लाह ने उनकी दुआ को कबूल फरमाया। हज़रत अली फरमाते हैं, अचानक हवा का हयूल आया कि अल्लाह के नबी हवा आ रही है। आपने कहा, अल्लाह की मदद आ चुकी है, जिब्रील 500 फरिश्तों के साथ आ चुके हैं। फिर थोड़ी देर बाद फिर हवा का तूफान आया, तो हुजूर हवा आ रही है कि मीकाईल अलैहिस्सलाम 500 फरिश्तों के साथ आ चुके हैं। इस्तस्तगीसून रब्बकुम फस्तजाब लकुम अन्नी मुमिद्दुकुम बिअल्फिन मिनल मलाइकति मुर्दिफीन, अल्लाह ने 1000 फरिश्ते अल्लाह ने आसमान से उतारे। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाह, के फरिश्ते तुम्हारी मदद नहीं करते। फरिश्ते तो अल्लाह की मखलूक है, मदद तो अल्लाह तबारक व तआला करेगा। अच्छा, फरिश्ते कभी लड़ते नहीं हैं। जब भी फरिश्ते दुनिया में आते हैं, तो फरिश्तों का काम क्या होता है कि दिलों के अंदर रौब डालना, मुशरिकीन के दिलों में ईमान वालों का रौब डालते हैं, मुशरिकीन घबरा कर भाग जाते हैं। लेकिन बदर में फरिश्ते लड़े हैं। अब फरिश्तों को लड़ना नहीं आता, तो अल्लाह फरिश्तों को लड़ना सिखाता है। इज़ युही रब्बुका इलल मलाइका अन्नी महकुम फसब्बितुल लदीन आमनु सअल्की फी कुलूबिल लदीन कफरु रुअब फदरिबु फौकल अअनाक वदरिबु मिनहुम कुल बनान, उनकी गर्दनें जुदा करो, उनके हाथ को जुदा करो। अल्लाह फरिश्तों को लड़ना सिखाता है। अल्लाह ने मुसलमानों को फतह नसीब फरमाई, और जहां मेरे नबी ने कहा था ये यहां गिरेगा, ये यहां गिरेगा, अबू जहल वही गिरा, उतबा वही गिरा, शैबा वही गिरा, वलीद वगैरह वही कतर हुआ। फिर अल्लाह ताला की मेरे पास मदद आई, अल्लाह की मदद अल्लाह ने भेजी आसमान से, और 70 उनके कतर हुए और उनके 70 कैद हुए। अल्लाह के नबी के जगह हजरत अब्बास भी कैद हुए, उनको एक छोटे पद के सहाबी अबुल युसर, उनको अब्बास इतने बड़े सहाबी थे, जब ऊंटनी पर बैठते ऊंट पर तो उनके दोनों पैर जमीन पर लटकते थे, इतने ऊंचे पद के सहाबी अल्लाह के नबी के चचा थे, वो तो शर्मा रहे थे। एक छोटे पद के सहाबी उनको पकड़ के ला रहे थे दोनों हाथों से बांधकर हुजूर के सामने, हालांकि फूक मारे तो उड़ जा रहे। अबुल युसर छोटे सहाबी है, कि या रसूल अल्लाह मैंने आपके चचा को पकड़ा है। ताजा अब्बास ने कहा, नहीं अल्लाह के नबी, उन्होंने मुझे नहीं पकड़ा, मुझे तीसरे और चौथे आसमान के दरमियान फरिश्ता था, उस फरिश्ते ने मुझे पकड़ा है। फिर डोरी नकीर उनके हाथ में पकड़ाई है, नहीं हुजूर मैंने पकड़ा है। आपने कहा, चुप हो जा, अल्लाह ने तेरी फरिश्ते के अंदर ने तेरी मदद फरमाई है। अय्यदकल्लाहु बिमलकिन करीम, एक फरिश्ते अल्लाह ने तेरी मदद फरमाई है। अल्लाह ने मुसलमानों को अल्लाह ने फतह नसीब फरमाई। ये फतह मुबीन है बदर में, ये माल की बुनियाद पर नहीं हुई, ईमान और अमाल की बुनियाद पर हुई है, अल्लाह की यकीन की बुनियाद पर हुई है। फिर अल्लाह ने फरमाया, इन तस्तफ्तहु फकद जाअकुम अल फतह وَإِن تَنْتَهُوا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَإِن تَعُودُوا نَعُدْ وَلَنْ تُغْنِيَ عَنْكُمْ فِئَتُكُمْ شَيْئًا وَلَوْ كَثُرَتْ وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ।
یہ قرآن کریم کی آیت آج بھی انتظار کر رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کے ساتھ ہے. جب مومن اپنے ایمان کو ٹھیک کر لے, اپنے دل کا رخ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف کر لے, آج بھی اللہ تعالیٰ کی مدد مومنین کے ساتھ ہے. اللہ کے یقین کو ٹھیک کرے, اپنی زندگی ایمان کے مطابق گزارے, اللہ کو راضی کرنے والے اعمال کرے. جو فرشتے اللہ نے بدر میں اتارے تھے وہ فرشتے بھی دنیا میں ہیں. تفسیر قرطبی میں ایک پکی روایت لکھی ہے کہ بدر کے فرشتے دوبارہ آسمان پر نہیں گئے, وہ سارے کے سارے 1000 فرشتے دنیا میں موجود ہیں. جب مسلمانوں کی زندگی اللہ کی مرضیات کے مطابق ہو جائے گی اور ان کا ایمان مضبوط ہو جائے گا, ان کا عمل ٹھیک ہو جائے گا, تو وہی بدر کے فرشتے ایمان والوں کی مدد کریں گے. عمر ابن عاص کی جماعت اللہ کے راستے ملک کے روم میں کام کر رہی ہے. 1,00,000 رومی ہے, 3,000 صحابہ کرام ہے. واصلہ بن اسقع فرماتے ہیں ہماری تعداد کتنی تھی, تنقطتل فرما اتنی تھی کہ پورا کالے بیل میں سفید نقطہ ہو. کالا بیل مشرکین کی تعداد تھی, فی جلد ثور اسود, اور صرف ایک سفید نقطہ مسلمانوں کی تعداد تھی. ہم شعر کہنا بھول گئے, عرب لوگ لڑتے وقت اشعار پڑھتے تھے. ہماری زبان کا صرف ایک ہی جملہ تھا, ما کان شعارنا الا یا رب محمد انصر امت محمد. اے رب محمد, امت محمد کی مدد فرما. بھائی وہ امت تھی, ہم قبیلے ہیں. وہ امت تھی, ہم ٹکڑے ٹکڑے ہیں. وہ امت تھی, ہم مسلکوں کی بنیاد پر بھائی بھائی کے دشمن بن چکے ہیں. ایک بہت بڑے عالم مولانا شیخ الہند فرماتے تھے, جب مالٹا کی جیل سے واپس آئے واپس تو دو باتیں دنیا کے انسانوں کو پیغام کر کے دو باتیں فرمائی کہ میں دو باتیں جیل کی کوٹھڑی سے لے کر آیا ہوں. اگر مسلمان دنیا میں نجات چاہتا ہے, ہماری دنیا بنے, ہماری آخرت بنے, ان دو باتوں کو اپنے سینے سے باندھ لے. پہلی بات فرمائی مسلمانوں کا آپس کا اتحاد. ذرہ ہو تو جم جاؤ صحرا نظر آؤں گے, قطرہ ہو تو مل جاؤ دریا نظر آؤں گے. اللہ کی طاقت کے بعد سب سے بڑی طاقت یہ آپس کا اتحاد ہے. چند پیسوں پر مسلمان بک جاتا ہے, ایک صحابی آج تک نہیں بکے. مال و دولت کے پجاری بن کر انسان ایک ایک انسان کے کہے پر غیروں کا شکار بن جاتا ہے, باطل کا شکار بن جاتا ہے. اللہ کے نبی کو کتنا دکھ ہوتا ہوگا ایک ایمان والا پیسوں پر جب بک جاتا ہو, اپنا ایمان بیچ دیتا ہو. یہ کتنی اسلام کے لیے کتنی بڑی ذلت ہے. آپس کا اتحاد سب سے بڑی طاقت. اس کی بات فرمائی جگہ جگہ پر مکاتب کا قیام چالو کیا جائے کہ اپنے شہر کے اطراف میں جہاں غیروں کا ماحول ہے, غیروں کا تسلط ہے, جب مسلمانوں کے چھوٹے چھوٹے بچے پڑھتے ہیں, جب مسلمانوں کے 10 مکان ہیں, 12 مکان ہیں, 13 مکان ہیں, وہاں مکاتب کا نظام قائم کیا جائے اور ان کو عقائد سے روشناس کرایا جائے, ان کے دل میں اللہ کی محبت کو بٹھایا جائے, ان کی زندگی اللہ کے نبی کی سنتوں میں ڈھالا جائے, یہ مسلمانوں کی بڑی ذمہ داری ہے. اگر ہم نے اپنے اطراف کے مسلمانوں کی خبر نہ کی اور ان کے عقائد بدل گئے. یہاں احمد آباد کے قریب ایک جگہ ہے چھوٹی کشور, ایک موٹی کشور. یہ موٹی کشور میں ہمارا مدرسہ چلتا ہے الحمدللہ. وہ بچے پڑھتے ہیں, اللہ کا نام لیتے ہیں, غیروں کا ماحول ہے. ان بچوں کی مائیں ساڑیاں پہنتی ہیں لیکن آج کلمے والی زندگی ان کی بن چکی ہے. اور ایک چھوٹی کشور میں قادیانی ابھی تک پڑھا رہا ہے, اس نے مسجد بنا لی جو اللہ کے نبی کو آخری نبی نہیں مانتا, یہ غلام محمد قادیانی کو نبی مانتا ہے. یہ ہمارے شہر کے اطراف کے مدارس کا اور دیہاتوں کا حال ہے میرے بھائیو. اگر ہم نے اگر فکر نہ کی اور ہم نے وہاں جا کر مکاتب کا جال نہ بچھایا اور وہاں کے بچوں کی اسلام کے عقائد کی فکر نہ کی تو ہمارا ڈوبنا بھی میرے بھائیو مقدر میں ہے. کہ مسلمان دو چیزوں کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لے, جگہ جگہ پر مکاتب میں اپنی جان اور مال پر لگانے والے بنے تاکہ مسلمانوں کا ایمان محفوظ رہے. سب سے بڑی چیز میرے بھائی ایمان ہے. اور فرمایا آپس کا اتحاد. ہماری تعداد اتنی تھی, بس 3,000 اور 1,00,000 کا مجمع. اچانک عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں ہمارے ہاتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اٹھے, ان فرد بالسماء فرجا, آسمان پھٹا اور وہاں سے خرجت بنو خضر شعب, شہابی رنگ کے فرشتے آسمان سے اترنے لگے جو گھوڑوں پر بیٹھے ہوئے تھے اور ایک گھڑ سوار کے اوپر گھڑ سواروں پر صافے بندھے ہوئے تھے. یقودہم فارس, ان کے ہاتھوں کے اندر نیزے تھے, ان کی انیاں چمک رہی تھی اور ان کی زبان پر ایک ہی جملہ تھا, ابشروا یا امت محمد فقد فداکم اللہ بنصرہ. امت محمد یا خوش ہو جاؤ, اللہ پاک تمہاری مدد کو آ چکا ہے, اللہ پاک تمہاری مدد کو آ چکا ہے.
भाई हमारा तो अल्लाह है, हम अल्लाह के बंदे बन के जिंदगी गुजारे, हम खुद दीन पर चले, अपने घर में दीनदारी का माहौल पैदा करें, और अख्तराब में हमारी बिल्डिंग में हमारे पड़ोस में जितने मुसलमान रहते हैं उनका ईमान कैसे मजबूत हो, वो पांच वक्त की नमाजी कैसे बने, उनको हम अल्लाह के दीन की दावत दें। इसी बुनियाद पर हमारा जो इज्तिमा है, करीब में हमारा इज्तिमा, हमारा सरखेज जिले का इज्तिमा कलाना में है, कलाना ये छारोड़ी और विरोचन नगर के करीब में गाँव कसम कॉलोनी, और तीन जिलों का इज्तिमा है, ये पूरा सुरेंद्रनगर जिला, नंदासन गांधीनगर कलोल का डिस्ट्रिक्ट, और ये पूरा सरखेज और जुहापुरा जहाँ लाखों मुसलमान बसते हैं, इनका 14-15-16 को इज्तिमा है, 14 को जोहर में शुरू होगा बुध के दिन, जो मेरा तो जुम्मा के दिन 11:30 बजे दुआ हो जाएगी। पूरे मजमे से गुजारिश मेरे भाइयों, इज्तिमा में जावे, वह बहुत बड़ा मजमा अल्लाह के रास्ते में चार मीनों में निकलेगा, वह बेरून की जमात अल्लाह के रास्ते में रवाना होगी, और चिल्ले की जमात अल्लाह के रास्ते में रवाना होगी, अपने बी बच्चों को छोड़कर अल्लाह के दिन को दुनिया में फैलाने के लिए। आप अफ्रीका का अल्लाह पाक आपको सफर कराए तो आपको पता चलेगा, अफ्रीका में बड़े बड़े मदारिस बने हैं, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियाँ बनी हैं, वहाँ के अफ्रीका के गरीब बच्चों व मकतब में पढ़ रहे हैं, ये तबलीगी जमात की बरकत है। ये पड़ोस के मुल्क की जमातें वहाँ एक एक साल की पैदल जमातें चली, और वहाँ जाने के बाद अफ्रीका वालों को अल्लाह का दीन सिखाया, और कितनी मस्जिदें बनी, कितने गिरजा मस्जिद में तब्दील हो गए, और कितने कलीसा मस्जिदों में तब्दील हो गई, लोगों ने इस्लाम कबूल किया। सिर्फ जमातें गश्त करती हैं, ईसाई लड़कियां दौड़ती दौड़ती आती हैं और उनको देखकर ईमान कबूल करती हैं, ईसाई लड़के ईमान कबूल करते हैं, ये तबलीगी जमात की मेहनत का नतीजा है। इसलिए मेरे भाई अल्लाह ने काम दिया है, हम अल्लाह के नबी की आखिरी उम्मत है, उम्मत होने के नाते हमारी जिम्मेदारी है, हम अल्लाह के रास्ते में खुद भी निकले, चलो अल्लाह के रास्ते में न निकल सके तो अदना एक तरतीब है, हम इज्तिमा में हमारा पूरा का पूरा मजमा, इज्तिमा में जब एक फिजा होती है, माहौल होता है, अल्लाह के नेक बंदे वहाँ आते हैं, अल्लाह अल्लाह के रसूल की बात करते हैं, कितने मुसलमान अभी वहाँ हैं जो वहाँ टॉयलेट बना रहे हैं, खड्डे खोद रहे हैं, और वहाँ वहाँ सब कुछ काम कर रहे हैं, अपने पसीने को निकाल रहे हैं, अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह के नबी राजी हो जाए, ये काम अल्लाह ने मुझे और आपको दिया है मेरे भाइयों। और उमर साहब पारंपरिक फरमाते थे, बलंद अपने अखलाक करता चला जा, जमाने के दिलों में उतरता चला जा, इधर जख्म पे जख्म खाता चला जा, उधर सारे आलम पे छाता चला जा, दुनिया तुझको याद कर करके रोवे तो दुनिया से मुस्कुराता चला जा। कितनी कुर्बानी को देख कर लोग अपने आंखों से आंसू बहाते हो भाइयों, हम बांझ नहीं हैं, हम अल्लाह के नबी की उम्मती हैं, उम्मती होने के नाते हमारी डबल जिम्मेदारी है, खुद दीन पर चले और अल्लाह के बंदों को दीन पर चलाने की फिक्र करें, ये काम है। मेरे नबी ने कहा मेरी बेटी फातिमा तू मत रो, अल्लाह ने तेरे अब्बा को एक कलमा दिया है, वो कलमा दुनिया के हर कच्चे मकान में जावेगा, हर पक्के मकान में जावेगा। मेरी बेटी फातिमा जहाँ जहाँ रात के अंधेरे जाते हैं, जहाँ जहाँ सूरज की किरणें जाती हैं, वहाँ एक कलमा पहुँच के रहेगा। इसे मेरे भाइयों हमारा पूरा मजमा 14-15-16 को इज्तिमा के अंदर मजमा पहुँचे, यहाँ से गाड़ियाँ भी जाएगी, प्राइवेट साधन भी जाएंगे, हम भी खुद जावे, अल्लाह वालों की बातें सुनने के माहौल में रहेंगे, अल्लाह हमारे दिलों की दुनिया को इंशाल्लाह बदल देगा। अल्लाह तआला हम तमाम इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।